नमस्कार आज साईनगर सई वेस्ट या ठिकाणी वुमेन्स प्राईड असोसिएशनच्या अध्यक्षा सौ निभा मितेश मोदी यांच्या कार्यालयाचे ओपनिंग झालेले आहे ह्या कार्यालयाच्या ओपनिंगसाठी नाळसोपोरा विधानसभेचे तरुण आमदार श्री क्षितिश ठाकूर हे आलेले त्यांच्यासोबत ह्या कार्यक्रमासाठी प्रमुख पाहुणे म्हणून माजी महापौर माननीय श्री नारायण मानकर व सई विराज शहर महानगरपालिका हे देखील आलेले होते तर आता आपण बघूया काही अध्यक्षा निभा मितेश मोदी काय सांगत आहेत ते आपण ऐकूया नमस्कार आज आपल्या सोबत बोलण्यासाठी वुमन्स असोसिएशन आहेत ते काय सांगत आहेत आपण ऐकूया मॅडम नमस्कार काल आपल्या ऑफिसचं उद्घाटन झालेलं आहे ह्याबद्दल तुम्ही काय सांगाल जी नमस्ते मी निभा मितेश मोदी वुमन्स प्राइड असोसिएशन के अध्यक्षा हा और मैं पिछले दस साल से कार्य कर रही एनजीओ के माध्यम से और यहाँ पे जो कल ऑफिस की ओपनिंग हुई है बहुत शानदार हुई है और जो पब्लिक ने कहा था जो महिलाओं ने कहा था कि मैडम आपकी ऑफिस होनी चाहिए हम लोगों के लिए यहाँ साई नगर में एक ऐसा होना चाहिए कि कभी भी रेलिवेंट ट्वेंटी फोर आवर्स में भी कोई एक इश्यू होता है जनरेट तो वो प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए यहाँ पे आप उपस्थित चाहिए हम लोगों को तो वो मद्देनजर रखते हुए हम लोगों ने ऑफिस की ओपनिंग की है कल हमारे एम एल साहब श्री सितीश ठाकुर जी आए थे उनके हंसते हुए है फिर हमारे सीनियर श्री माँ मानकर साहब जी आए थे उनका भी बहुत सपोर्ट और प्यार है जो उनके हाथों से भी हम लोगों को एक आ, बोलते हैं ओपनिंग की कार्यों में सफलता प्राप्त हुई है फिर यहाँ के सारे आजी माजी नगर सेवक सारे सीनियर्स और अतिथि जो आए थे उन्होंने बहुत प्यार से ऑफिस को देखकर एक बोलते हैं ना महिलाओं के लिए कि हाँ ये एक एन की ऑफिस है अभी यहाँ से आपको सभी सपोर्ट मिलेंगे और सभी का हेल्पफुल हमको सपोर्ट रहा है तो बहुत अच्छा शानदार ओपनिंग हुआ है यहाँ पे आता ऑफिस से उद्घाटन है आता कामकाज अच्छी रूपरेषक है हाँ जी देखिए कामकाज ऐसे है कि पेपर वर्क मोस्टली अभी यहाँ पे आएंगे तो आपको पेपर वर्क की जो डे टू डे लाइफ में आपके सब बच्चे की होती है या फिर एक व्यक्तिगत में जीवन से मरण तक का जो पेपर वर्क लगता है आपको कि? जैसे कि आपको समझिए अभी बर्थ सर्टिफिकेट है आपको डेथ सर्टिफिकेट है लाइफ सर्टिफिकेट है जिससे पेंशन मिलती है आधार कार्ड है पैन कार्ड है आपका राशन कार्ड जैसे आयुष्मान के लिए आप लोगों ने अन्य लोग जो भागदौड़ किए हैं उनका आयुष्मान होना चाहिए उनको बीमा का एक लाभ मिलना चाहिए फाइलेक्स का फिर वोटर आईडी कार्ड है आप मतदान कार्ड के लिए तो आ, मतलब इतना इम्पोर्टेंस है कि आप जानते हो कि अगर मतदान नहीं हुआ तो आप मत कहाँ से करोगे आपको बहुत एक एक मोमेंट के लिए वो अगर नहीं होते कागजात तो आदमी फिर वोट नहीं कर पाता है तो वो भी हम करते हैं दुरुस्ती करेक्शन न्यू और दूसरी चीज है आप लोगों को जैसे पासपोर्ट बनानी है पासपोर्ट के लिए भी आपको बहुत सारे रेलिवेंट डॉक्यूमेंट्स लगते हैं गाइडेंस नहीं होता है लोगों के पास ये करने के लिए तो एक प्रॉपर गाइडेंस और एक प्रॉपर चैनल को फॉलो करते हुए उस चीज़ को कंप्लीट दिशा देने के लिए व्यक्तिगत को हमेशा एक सपोर्ट की ज़रूरत होती है प्लस जैसे आपकी रहीवासी दाखिले हो दाखिला हो गया आपका डोमिसाइल हो गया आदिवास हो गया सर्टिफिकेट्स हो गए आपके फिर बाद में एकदम प्रॉपर चैनल में और भी आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए जो स्कूल कॉलेजेस में लगते हैं किसी को सीईटी का एग्जाम दिया है तो उनको वकालत के लिए लगते हैं डॉक्टर्स का एडमिशन लिया है तो उसके लिए लगता है आपको तो अन्य अन्य एक एक डिपार्टमेंट के लिए आप जहाँ पे भी आप आगे फ्यूचर बनाना चाहते हो इन सारे रेलिवेंट डॉक्यूमेंट्स का स्वरूप रेखा है नेक्स्ट आप समझिए किसी घर में डोमेस्टिक वायलेंस का इशू है या कुछ प्रॉब्लम होता है या कोई आजकल के इन्फ्लुएंस इतने हैं इन्फ्लुएंस के कारण लोग डिप्रेशन में जा रहे हैं सोशल मीडिया का एक स्ट्रेस है तो ये सबको भी काउंसलिंग का जरूरत होता है क्योंकि लोग एक दूसरे से बात नहीं करते तो लोग बात करने जाएंगे कहाँ फ्रेंड्स को बोलेंगे फैमिलीज को बोलेंगे कुछ एक आध होता है तो फिर हम जैसे लोग वहां पे उनका एक मन खोल के बात करने का उनको कुछ आइडियाज देना है, उनको कुछ सपोर्ट देना है तो वो भी करते हैं हम और ये कॉमन सर्विस सेंटर के हिसाब से सारा रेलेवेंट चीज एक व्यक्तिगत को वन रूफ में आपको मिलेगा यहाँ पे उपलब्ध हाथिका फक्त पेपर वर्क काम होना है कि रहीवासी जे रहते समझ सकता कि फिर कब काम होना रहे। नहीं नहीं यहाँ आपको देखिए आयुष्मान भारत जैसे आप सभी लोग जानते हैं हम लोग आयुष्मान भारत करीबन छह सात साल से कर रहे हैं जब ये आयुष्मान भारत यहाँ पे किसी को पता नहीं था ये गांव गांव जाके हम लोगों ने लोगों को ढूंढ ढूंढ के निकाल के हम लोगों ने ये बनाया है इस क्षेत्र में इस पालगढ़ क्षेत्र में आयुष्मान भारत लाने के लिए हम लोगों ने बहुत मेहनत की है और ये लोगों तक पहुंचाया है हेल्थ कैंप रखे हम लोगों ने एक एक हेल्थ कैंप में हम लोगों ने पंद्रह पंद्रह सौ लोगों के लिए काम किया है यहाँ पे विशाल नगर में भी भव्य कैंप हुआ था अप्पा साहेब का जब सिक्सटी वन बर्थडे था तभी भी हम लोगों ने कैंप किया था एक्सपेक्टेशन पांच सौ सौ का था 1100 के अब वो हेल्थ कैंप गया था कार्ड डिस्ट्रीब्यूशन हुए थे लोगों को गाइडेंस गए थे कौन सा हॉस्पिटल्स रहेगा ये आपको कैसे प्राप्त होगा आपका बायोमेट्रिक क्यों इश्यूज दे रहे हैं स्पेलिंग्स क्यों मिस्टेक हो रहे हैं यहाँ पे गाइडेंस देने के लिए कोई अवेलेबल नहीं रहता है तो हम जैसों का एक फ्रेमिंग ऐसा होता है कि हम लोग प्रॉपर चैनल में गाइड करते हैं और लोगों को तकलीफ ना हो आगे जाके हॉस्पिटल्स में उसका भी ध्यान रखते हैं दूसरा ये एक ज्योतिबा महात्मा फुले जो योजना है जो हॉस्पिटल्स में जो आपको बिलो पॉवर्टी लाइन वाले का जो राशन कार्ड होता है येलो है एंड सम हाउ एक ऑरेंज भी होता है लेकिन उसका क्राइटेरिया है उसके माध्यम से हम लोग जैसे कैटरक का ऑपरेशन हो गया एंजियोग्राफी हो गया एंजियोप्लास्टी हो गया उनका कैंसर का ट्रीटमेंट है वो भी हम लोग करके देते हैं वो तो फ्री होता है ऐसे तो आपको जैसे दो लाख का होता है लेकिन हम लोग ये फ्री करते हैं और ये भी कैसे सर्टिफाइड गवर्मेंट हॉस्पिटल्स और जो सर्टिफाइड प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं उनके माध्यम से दूसरा हम यहाँ सीनियर सिटीजन्स के लिए कैंप रखते हैं जिनके लिए उनका जैसे बस पासिस हो गए या फिर उनका पेंशन का कुछ हो गया है बैंक से कुछ लिंक करना है उनको सीनियर सिटीज़न कार्ड देते हैं क्योंकि उन लोग ट्रैवलिंग करते हैं तो उनको कुछ कुछ एक अमाउंट का उनको डिस्काउंट मिलता है एज़ अ सीनियर तो उसके लिए भी हम उनको फ्री ऑफ कॉस्ट सीनियर सिटीजन तो हम लोग करते हैं और ये चलता है हम हर महीने ये चीज रखते हैं एक मेडिकल कैंप, हेल्थ कैंप और ये सीनियर का।, रहनारे का ही त्या राजा मकवाना अपने सोबत राजा भाई संगा आप क्या बोले टीचर कोच एंड पेरेंट मैं सैनगर रहीवासी हूँ मेरे मुझे यहाँ से वुमेंस प्राइड एन से जो बेनिफिट मिला है वो मैं आज बताना चाहूँगा जैसे पर्सनली एज अ पेरेंट मेरी बेटी और मेरे सीनियर सिटीजन मॉम डैड है और जो मेरी वाइफ है जो अदर स्टेट की थी जब वो आई थी तो उनके सारे डॉक्यूमेंट्स मुझे वन स्टॉप सॉल्यूशन एक जगह पे मिल गया निभा जी ने बताया जैसे वो एक सी सेंटर है कॉमन सर्विस सेंटर तो ये सर्टिफाइड सेंटर है ऐसे पैन इंडिया में दो के बाद ये जो ऑप्शन आया है सो तो वी महाराष्ट्र और इंडिया में सीएससी सेंटर के पास जाके अगर बनाते हो तो यू गेट रेलिवेंट डॉक्यूमेंट इनके पास से आपको सर्टिफाइड मिलता है और दूसरा मैं मैं जहाँ स्कूल में टीचर हूँ तो जो ग्रेड वन में बच्चे आते हैं उनके पेरेंट्स आधार कार्ड नहीं लाते हैं तो विद बर्थ सर्टिफिकेट दे नीड आधार कार्ड कंपलसरी तो मैंने जब नेवा को कॉन्टेक्ट किया था तो उन्होंने मेरे सारे स्कूल्स के बच्चों का सब आधार कार्ड का कैंप लगा के पूरा सर्विस पूरा कम्प्लीट किया था दैट्स वाई हम लोग जो भी है वो एक सर्विस सेंटर सर्टिफाइड और इनके ऊपर ट्रस्ट रख के सारा काम इनसे करा के लेते थे। हैं ठीक है थैंक यू आपल्या सोबत मितेश मोदी देखील आहेत ते काय सांगतात ते देखील आपण ऐकूया मी मितेश मोदी आम्ही इकडे फक्त डॉक्युमेंटचं काम ना करता आम्ही जे वेगवेगळ्या वैद्यकीय रुग्ण असतात त्यांच्याकडे पैसे नसतात त्यांचं ट्रीटमेंट करायला तरी देखील आम्ही त्यांना उपचार फ्रीमध्ये जर कुठे होत असेल तर ते त्याची प्रयत्न आम्ही करून त्याचा दखल घेऊन ते आम्ही कम्प्लीट करून त्यांना देतो इतर सामाजिक काय त्रास असेल कोणाला जसं कोणाचं घरी काय राशन नसेल तर त्यांना ते पोचवण्याचा पण आम्ही प्रयत्न करतो अजून काही त्यांना त्रास असेल किंवा कुठलाही सामाजिक वादविवाद असेल त्यांना एक मिटून मिटून फॅमिलीमध्ये काय प्रॉब्लेम असेल तर ते सगळं आम्ही त्याच्यासाठी आम्ही निशुल्क सेवा लोकांना देतो त्याच्यासाठी आम्ही एकही रुपया चार्ज करत नाही कारण अगोदरच ते त्रासलेले असतात म्हणून हे फक्त डॉक्युमेंटचं न करता आम्ही हे सामाजिक काम पण करतो तर आता आपण बघितलं की निबा मितेश मोदी ह्यांचं जे कार्यालय आहे फक्त दाखले देण्यासाठी नाही तर येथे परिसरातील कोणताही प्रॉब्लेम घेऊन आले जसं की पोलीस स्टेशन असू द्या कारण ते स्वतःही शांतता कमिटी सदस्य देखील आहेत त्यामुळे प्रत्येकांचं वेगवेगळं काम ह्या ऑफिसमधून आता लोकांचं स्मूथली होणार आहे त्यासाठी ते आणि त्यांचे मिस्टर हमेशा कार्यरत असतात वसई लाईन्यूजसाठी छोटू आनंदसह दिलीप डाबरे वसई नमस्कार